ले वीडियो को भाई लास्ट तक जल्दी देखना जल्दी से दोस्तों। खा। तुम सब बैठ के खाओगे और मैं तेरे बाप का नौकर हूँ जो बनाऊंगा। जल्दी उतार भाई। अबे उतार तो रहा हूँ, मशीन थोड़ी है। चल अब जल्दी से तेल डाल, आज एकदम लाजवाब खाना बनाएंगे। अरे अभी डालता हूँ। बस बस हो गया, अब जल्दी से कढ़ाई में सब्जी डाल देते हैं। हाँ भाई तू अच्छे से सब्जी बना और मैं फूक फूक के आग जलाता हूँ। वाह कितनी मस्त खुशबू है, आज तो मजा आ जाएगा। अरे खुशबू बाद में चेक करना, पहले जल्दी से पानी डाल। अरे अभी डालता हूँ। नो नो नो। अबे आलू के छिलके, तुझे थोड़ा सा पानी डालने बोला था, पूरा क्यों डाल दिया तूने।